बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को यूट्यूब चैनल स्किल इन्फॉर्मेशन पर खुश आमदीद कहते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के हवाले से ताज़ा तरीन और नई अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। व्यूअर्स, आज की वीडियो स्पेशली ऐसे अफराद के हवाले से है जिनको अभी तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त जारी नहीं की गई। जो खवातीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त के इंतजार में है, तो आखिरकार इंतजार की घड़ियाँ खत्म हो चुकी हैं। अब आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त 13,500 रुपए मिलने जा रही है। ये किस्त आप कब से वसूल कर सकेंगे ये भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इमदाद नहीं मिलती। जो लोग नाअहल हैं, जान पड़ताल का शिकार हैं, या फिर ऐसे खानदान जिनको डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज का बताया गया है, तो उन खानदानों के हवाले से भी बड़ी अपडेट आ चुकी है। क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नए खानदानों को भी शामिल करने का फैसला हो चुका है। नए खानदान कब से शामिल होंगे और उन्हें नई किस्तें कब से जारी होंगी ये भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि रमज़ान पैकेज के तहत 5,000 रुपए की इमदाद को हासिल कर चुकी है, तो वो लोग भी बार बार कमेंट्स करके पूछ रहे हैं कि हमें कफालत प्रोग्राम के लिए कब से अहल किया जाएगा, हमें नई किस्तें कब से जारी होंगी, हमें मजीद कितना इंतजार करना होगा। और इसके अलावा 5,000 वाले कौन कौन से खानदानों को अहल किया जाएगा ये भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ का इंतजार कर रही है। जिन लोगों को बच्चों के तालीमी वज़ाइफ की पेमेंट जारी नहीं की गई, तो बच्चों के वज़ाइफ के हवाले से भी बड़ी अपडेट आ चुकी है, क्योंकि बच्चों के वज़ाइफ की पेमेंट भी जारी कर दी गई है। इस हवाले से भी आपको बताएंगे। और इसके अलावा सबसे बड़ी खुशखबरी ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के हवाले से आ चुकी है। किसान भाइयों के दिल जीत लिए हैं मरियम नवाज ने, क्योंकि फेज 2 का आगाज होने जा रहा है, जिसके तहत आपको 20,000 ट्रैक्टर मिलने जा रहे हैं। 20,000 ट्रैक्टर के लिए कौन कौन से किसान भाई अहल हो सकेंगे, इसके लिए अप्लाई का तरीकाकार क्या होगा, कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकेंगे, जमीन का क्राइटेरिया क्या होगा ये भी आपको क्लियर करेंगे। और इसके अलावा क्या आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे या इसके अलावा फॉर्म के जरिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगी ये भी आपको बताएंगे। मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, मगर तफसीलात की जानिब बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश करते हैं, अगर आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई किस्त के इंतजार में हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब करके कमेंट सेक्शन में 13,500 रुपए लिखें। और इसके अलावा दूसरे नंबर पर जो लोग ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब करके कमेंट सेक्शन में ग्रीन ट्रैक्टर लिखें, ताकि हमें मालूम हो कितने लोग ऐसे हैं जो कि कफालत प्रोग्राम की अपडेट्स जानना चाहते हैं और कितने लोग ऐसे हैं जो कि ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ताकि उसी के मुताबिक हम आपको मालूमात फराहम कर सकें। आज की सबसे बड़ी खबर आपको पहुँचाने जा रहे हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, जो कि पाकिस्तानी तारीख का सबसे बड़ा इमदादी प्रोग्राम है, जिसके तहत हर 3 माह बाद गरीब और मुस्तहिक खवातीन को नई किस्त जारी की जाती है। तो अब भी खवातीन की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्तों के इंतजार में है। तो आखिरकार इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। अब आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त 13,500 रुपए मिलने जा रही है। ये किस्त आपको कब से जारी हो सकेगी ये भी आपको बताएंगे, मगर उससे पहले आपको क्लियर करते चले यौम आज़ादी के मौका पर मरियम नवाज साहिबा की जानिब से किसान भाइयों को बहुत बड़ी खुशखबरी सुना दी गई है, क्योंकि ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के फेज 2 का आगाज कर दिया गया है। फेज 2 के तहत 20,000 ट्रैक्टर आपको मिलने जा रहे हैं। फेज 2 को मजीद 2 मरहल में तकसीम किया गया है। व्यूअर्स, आपको क्लियर करते चलें, जिस तरह आपको मालूम है कि पिछले साल हुकूमत की जानिब से पहला मरला के तहत 9500 ट्रैक्टर किसान भाइयों में तकसीम किए गए थे। फी ट्रैक्टर पर 10 लाख सब्सिडी दी गई थी, लेकिन इस मरतबा तरीकाकार चेंज हो चुका है। इस मरतबा जो किसान भाई 50 हॉर्स पावर से लेकर 85 हॉर्स पावर तक ट्रैक्टर लेंगे तो उनको 5 लाख रुपए सब्सिडी दी जाएगी। इसके अलावा दूसरे नंबर पर जो किसान भाई 85 हॉर्स पावर से लेकर 125 हॉर्स पावर तक ट्रैक्टर का इंतखाब करेंगे उन्हें 10 लाख सब्सिडी दी जाएगी। तो व्यूअर्स, आपको ये भी बताते चलें कि पहला मरला के तहत जो है ऐसे अफराद होंगे जिनका जो रकबा है 1 एकड़ से लेकर 7 एकड़ तक होगा, तो वो लोग पहला मरला के तहत अप्लाई कर सकेंगे। अप्लाई का तरीकाकार भी आ चुका है, अप्लाई के बारे में भी आपको बताने जा रहे हैं। साथ में आपको ये भी क्लियर करते चले, जिन लोगों का रकबा जो है 1 एकड़ से लेकर 7 एकड़ तक होगा, तो वो लोग 50 हॉर्स पावर से लेकर 85 हॉर्स पावर तक ट्रैक्टर का इंतखाब कर सकेंगे और उन्हें हर ट्रैक्टर पर जो है 5 लाख रुपए
रुपए सब्सिडी दी जाएगी। इसके अलावा दूसरा मरला के तहत ऐसे किसान भाई होंगे जिनका रकबा जो है 7 एकड़ से लेकर जो है 22 एकड़ तक होगा, तो वो अफराद अगर 85 हॉर्स पावर से लेकर जो है 125 हॉर्स पावर तक ट्रैक्टर का इंतखाब कर लेते हैं तो उन्हें फीड ट्रैक्टर पर 10 लाख सब्सिडी दी जाएगी। और इसके अलावा अगर वो 85 या इससे कम पावर का इंतखाब करते हैं तो उन्हें 5 लाख रुपए सब्सिडी दी जाएगी। अगर आप ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन पोर्टल के तहत भी अप्लाई कर सकते हो, जिसका लिंक भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। gts.gov.com.pk ये आप लिखेंगे तो आपके सामने पोर्टल शो होगा, उस पर आपने क्लिक करना है। इसके बाद आपने अपना नाम, एड्रेस, शनाख्ती कार्ड नंबर और इसके अलावा जो आपके नाम पर ज़मीन रजिस्टर है उसके हवाले से जो भी मालूमात दरकार होंगी वो आपने लिखनी है। जिन लोगों को पोर्टल के तहत अप्लाई करना नहीं आता तो उनके लिए मुतबादिल तरीका फॉर्म वाला भी मौजूद है। फॉर्म को कैसे फिल करना है, अगर आप फॉर्म के जरिए अप्लाई करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट सेक्शन में फॉर्म लिखना है ताकि हमें मालूम हो कितने लोग ऐसे हैं जिनको फॉर्म के तहत अप्लाई करना है, ताकि उसी के मुताबिक हम आपको मालूमात फराहम कर सकें। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्तों के इंतजार में है। तो व्यूअर्स आपको क्लियर करते चले, ऐसी तमाम खवातीन जिनको हालिया सहमाई किस्त अभी तक जारी नहीं की गई, जिन खवातीन को 8171 से मैसेज मिल चुका है तो उन तमाम लोगों के अकाउंट्स में पैसे आना स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आपको भी 8171 से मैसेज मिल चुका है तो बहुत जल्द आपकी पेमेंट आपकी अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। या इसके अलावा जिन लोगों का अकाउंट अभी तक सिफर है, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रेगुलर बेनिफिशरीज हैं, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बहुत जल्द आपकी पेमेंट भी आपके अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि रमजान पैकेज के तहत 5000 रुपए की इमदाद को हासिल कर चुकी है, तो वो लोग भी बार बार कमेंट्स करके पूछ रहे हैं कि हमें कफालत प्रोग्राम में कब से अहल किया जाएगा, नई किस्तें हमारी कब से जारी होंगी, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बाकायदा तौर पर नई किस्तों का आगाज होने जा रहा है। तो व्यूअर्स आपको क्लियर करते चलें, 5000 वाले जितने भी खानदान हैं जिनका PMT स्कोर 32 से कम होगा, उन तमाम खानदानों को आने वाली किस्त के लिए अहल किया जाएगा और उन्हें नई किस्त 14,500 रुपए जारी की जाएगी। ये किस्त आपको अगस्त के आखिरी हफ्ता या सितंबर के पहले हफ्ता से जारी हो सकती है। जैसे ही आपको 8171 से मैसेज मिलेगा तो इसके बाद आप अपनी किस्त को वसूल कर सकेंगे। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इमदाद नहीं मिलती, जो लोग नाअहल हैं, जांच पड़ताल का शिकार हैं, या फिर ऐसे खानदान जिनको डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज का बताया गया है, तो उन खानदानों के हवाले से भी बड़ी अपडेट आ चुकी है, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नए खानदानों को भी अहल करने का फैसला हो चुका है। जितने भी जांच पड़ताल वाले खानदान हैं, डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज वाले खानदान हैं, सर्वे करवाने के बाद जिनका PMT स्कोर 32 से कम आ चुका है, तो उन तमाम खानदानों को कफालत प्रोग्राम में अहल किया जाएगा और उन्हें आने वाली किस्त जारी हो सकेगी। और इसके अलावा लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जो कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के इंतजार में है। तो व्यूअर्स आपको क्लियर करते चलें, ऐसे तमाम खानदान जिन्होंने 1 साल से या 6 माह से अपने बच्चों के तालीमी वज़ाइफ को हासिल नहीं किया, पहले उनको बच्चों के तालीमी वज़ाइफ मिलते थे, तो उन तमाम बच्चों की वेरिफिकेशन मुकम्मल हो चुकी है और उनके वज़ाइफ भी जारी कर दिए गए हैं, जो कि आप नई किस्त के साथ अपने बच्चों के वज़ाइफ भी हासिल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।